ये जीप कंपास है, 4x4 डीजल वेरिएंट है। अभी हम देखेंगे इसको कब ये कैसे स्टार्ट होता है। तो यहाँ मीटर पे देखिए, ये सिंगल पे, ठीक है, 1 प्रेस पे ही स्टार्ट हो गया। हालांकि ये डीजल गाड़ी है तो इसमें कब हीटर स्टार्ट होता है और कब ऑफ होता है वो जानने समझने के लिए जस्ट ऑटो के साथ तुरंत जुड़िए।